हाय एवरीवन, कैसे हैं आप। मैं डॉक्टर किरण, मैं एक नेचुरोपैथ हूँ। आज हम बात करेंगे दूध के बारे में। बहुत सारे लोगों का दूध बहुत फेवरेट होता है, दूध उन्होंने पीना ही है, चाहे वो हेल्दी है या अनहेल्दी। आपने देखा होगा, हम सबको बचपन से जब भी खांसी होती है या जुकाम होता है, दूध मना करते हैं कि दूध नहीं पीना, क्योंकि इससे बलगम पैदा होती है। तो उनके लिए मैं बता दूं, अगर ऐसा है कि उन्होंने दूध पीना ही है और उन्हें खांसी भी है, तो दूध में एक चुटकी सौंठ जिसको अदरक का पाउडर बोलते हैं, जिंजर पाउडर, एक चुटकी दूध में बॉईल करके वो दूध पिएंगे तो वो म्यूकस क्रिएट नहीं करेगा, खांसी में तकलीफ नहीं करेगा, खांसी में आराम मिलेगा।